नमस्कार दोस्तों, जीएमडी हिंदी टेक में आपका स्वागत है। मैं आपके सामने फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ जो नया मॉसफेट स्टूडियो मास्टर का है। इससे पहले मैं जो वीडियो अपलोड किया था वो मॉसफेट था VAP 990 का था। इस बार मैं अपलोड कर रहा हूँ आपका स्टूडियो मास्टर प्रोफेशनल की वीडियो। देखिए इसके सामने का फ्रंट पैनल, ये भी आपका 2 चैनल का मॉसफेट है। देखिए पहला चैनल आपका ये हो गया, ये पावर स्विच, पावर ऑफ ऑन स्विच, ये स्टूडियो मास्टर का लोगो, स्टूडियो मास्टर प्रोफेशनल आर फॉर रजिस्टर्ड। देखिए ये P सीरीज का है, प्रोफेशनल स्टूडियो एम्पलीफायर 2.0। दोस्तों ये 2 किलोवाट का है। देखिए दोस्तों ये दूसरा चैनल, और उसके नीचे हॉट एयर निकालने के लिए जगह बने हुए हैं। देखिए एक इधर एक इधर, ये ऊपर का हो गया कवर, और इसका बैक पैनल मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए इसका पावर पोर्ट हो गया ये। इसको मैं साइड में रखता हूँ, आता हूँ बैक पैनल पर। देखिए हॉट एयर निकालने के लिए 2 बने हुए हैं पैनल, एक इस तरफ एक इस तरफ। चैनल आउटपुट 2 और चैनल 2 ये। देखिए PA 2.0 वर्जन 1 है, 2.0। दोस्तों ये बना हुआ है मेड इन इंडिया का ये। देखिए इसका लोगो साइड में, नॉट मेड इन चाइना, मेड इन इंडिया। चलिए दोस्तों मैं इसको ओपन कर इसके अंदर क्या क्या है, क्या क्या पार्ट्स लगे हुए हैं, कौन से PCB बोर्ड लगे हैं, मैं इसको दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, देखिए मैं इसका ढक्कन ओपन कर चुका हूँ। इसके अंदर के पार्ट्स देखना चाहते हैं। देखिए इसके PCB हैं। देखिए इसके लगे हुए ट्रांजिस्टर अंदर। दोस्तों बहुत गंदा हो गया मशीन ये। इसको थोड़ा मैं साफ भी कर देता हूँ। चलिए दोस्तों, और मैं वीडियो को ख़त्म करता हूँ। अगर मैं वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में अगला मॉसफेट क्या ओपन कर दिखाऊँ। अगला वीडियो होगा अहूजा का मॉसफेट। चलिए दोस्तों मैं समाप्त करता हूँ।